जी तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये ओल्ड मॉडल है आल्टो का। ओल्ड आल्टो है। इसमें जो ना हम लोगों ने इसमें अप मॉडल का इंजन डाला था। तकरीबन इसको जो ना दो ढाई महीने हो गए। तो गाड़ी वाला जो है ना बहुत खुश है। सही है ना। तो ये 15-16 की एवरेज दे रही है जिस भी मेरे भाई को जो ना और ये ऑटोमेटिक में है। जिस भी मेरे बाइक को जो ना इंजन चेंज कराना है ओल्ड मॉडल में, सही है, अप मॉडल का इंजन डलवाना है, आप जो ना हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सिक्स गो ऑटोज़ आप हमसे कांटेक्ट कर लें तो इंशाल्लाह कम पैसों में अच्छा काम करके देंगे।